हेलो फ्रेंड्स, मैं आपको आज देसी नुस्खा बता रही हूँ। काढ़ा खांसी के लिए। ये है तुलसी के पत्ते। ये तुलसी के पत्ते हैं, अदरक है और काली मिर्च, लौंग। अब ये मैंने मिट्टी के सकोरे में रख लिया है। और जैसे चाय अदरक कूटने वाली कूटनी वो होती है, तो उसमें भी हम छेद सकते हैं इसको, मतलब कूट सकते हैं। और ये मैं पत्थर से कूट रही हूँ। ये मेरा पत्थर बहुत चिकना पत्थर है ये मेरा। तो हम इससे अदरक कूटते हैं और इससे मैं एक काढ़ा बनाऊंगी। मैं पहले तुलसी के पत्ते कूटने वाली हूँ। जब ये अच्छी तरह से कूट जाएंगे तो इसका रस मैं निकाल लूँगी। अब ये तुलसी जी हमने कूट कर तैयार कर ली है। ये कुट गई है, इसका हमें रस निकालना है। अब मैं अदरक को कूटती हूँ। ये हो गया तैयार। अदरक भी छेद लिया है और तुलसी का रख। अब हम छेदेंगे इसमें, इसका निकालेंगे काली मिर्ची का, इसको करना है हमको। अब इसको हम निचोड़ लेंगे, हाथ से ही निचोड़ लेंगे इसको हम। ये देखिए निकल रहा है ना रस। ये रस निकल आया, बाउल में निकाल लिया मैंने। ये हो गया हमारा रस। अदरक, इलायची, काली मिर्च और इसमें तुलसी का अर्क है। और ये हमारा शहद है, डाबर हनी। डाबर का हनी, ये मतलब ओरिजिनल में ही आता है ये। तो अब मैं इसको थोड़ा सा डालूंगी, 1-2 ढक्कन मात्रा में। एक चम्मच, एक ढक्कन डाल सकते हैं। तो ये बन गया हमारा अदरक का काढ़ा और शहद का काढ़ा। तुलसी का ये बहुत लाभदायक होता है। इसे हम अच्छी तरह से मिला करके और उंगली की सहायता से हम चाटते रहेंगे इसको। और ये खांसी के लिए बहुत लाभदायक